तो यार जो मेरा पीसी है वो बहुत दिनों से ख़राब पड़ा हुआ है, क्योंकि मेरे पास एक लैपटॉप है तो मैं उसी में काम कर लेता हूँ अपना। तो पीसी की कितनी कोई ज़रूरत पड़ नहीं रही थी मेरे को, पर यार घर में बहुत दिनों से ख़राब पड़ा है तो इसे आज मैं ठीक करने वाला हूँ और दिखाता हूँ मेरे पीसी में क्या ख़राब हुआ है, कैसे मैंने ठीक किया और क्या इसमें पार्ट डलेंगे और कितना मेरा खर्चा आया इसमें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये देख सकते हैं आप कि इसमें जो है थोड़ी जंग लग गई है, शायद बारिश का मौसम है इसलिए इसमें थोड़ी सी कार्बन आ गया है। तो इसे मैं साफ़ कर देता हूँ। ये दिख रहा होगा ये आपको। तो इसे मैं साफ़ करके देखता हूँ ये रैम चलती है कि नहीं। नई रैम मुझे नहीं डालनी पड़ेगी। तो यार रैम साफ़ करने के लिए सबसे सस्ता और अच्छा तरीका मेरे को लगता है इसे इरेजर साफ़ करना चाहिए। इससे इसका कार्बन भी हट जाता है और इससे कोई डैमेज भी नहीं होता। इससे ब्रश से करेंगे तो ये ख़राब हो सकती है, तो मैं इसे इरेजर से करूँगा। तो यार अब इसे देख सकते हैं हम, देखिए पूरी क्लीन हो गई है। इसमें जो कार्बन लगा था वो सब साफ़ हो गया है। तो अब इसे मैं लगा के देखता हूँ काम करती है कि नहीं। तो अब ये चल गया है। अब इसमें जो हार्ड डिस्क थी ये प्रॉब्लम कर रही थी मेरी हार्ड डिस्क, देख सकते हैं आप। तो अब मैंने इसके लिए नई एसएसडी मंगाई है। तो अब दिखाता हूँ मैं आपको अपनी एसएसडी। तो इसे अब मैं जल्दी से इसे डालता हूँ और फिर विंडोज इंस्टॉल करता हूँ। देखते हैं कंप्यूटर हमारा चलता है कि नहीं। ये मैंने 240 GB की एसएसडी ली है। मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी स्पेस की, इसलिए मैंने छोटी ली है। तो यार अब मैं इसमें डालने वाला हूँ विंडो। इसमें डालूँगा विंडो 10। और विंडो 10 मैंने इसमें बूट कर रखी है पहले से ही। अगर इसका वीडियो आपको चाहिए तो मैं आपके लिए इस लिंक में डाल दूँगा, देख लेना कैसे मैंने इसे बूटेबल पेन ड्राइव बनाया।
यार हमारा विंडो जो हो गया इंस्टॉल हो गया है और हमारा कंप्यूटर भी एकदम बढ़िया चल रहा है। सब कुछ इंस्टॉल हो गया, इसमें सब सही हो गया। और जो हमने हार्ड डिस्क मंगाई थी वो SSD मंगाई है, वो डाल दी मैंने इसमें 240 GB की। इसका नाम नहीं बताऊँगा मैं, नाम नहीं बताऊँगा क्योंकि मुझे पैसे नहीं मिल रहे हैं इसके। तो हमने अपना कंप्यूटर ठीक कर लिया। अगर आपको देखना है कि मैंने ये विंडो कैसे डाउनलोड करी है और कैसे इंस्टॉल करी है तो मैं इस वीडियो में, मैं अभी तो मेरे पास वीडियो नहीं है तो मैं आपके लिए एक वीडियो ज़रूर बना दूँगा। चलो ठीक है, बाय बाय तब तक के लिए।